अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकatuhu। प्यारे बच्चों, मेरी अल्लाह सुब्हान व तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे। आमीन। प्यारे बच्चों, आज हम बारिश की दुआ याद करेंगे। जब बारिश हो तो आपने फ़ौरन ये दुआ पढ़नी है। चलिए, आपने मेरे पीछे पीछे दुआ याद करनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफ़िअ, अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफ़िअ। ए अल्लाह, इस बारिश को फ़ायदेमंद बना दे। हम मिलेंगे नई दुआ के साथ। जब तक अल्लाह हाफ़िज़।